हेलो गाइस, आज हम लोग कम्युनिकेबल डिजीज में नेक्स्ट डिजीज लेकर के आए हैं डिप्थेरिया और वॉपिंग कफ। ये दो ऐसे कम्युनिकेबल डिजीज हैं जो बच्चे को देखने में मिलती है। इसी वॉपिंग कफ को 100 डे कफ भी कहा जाता है। हम लोग आइए डिटेल में जानते हैं आपका डिप्थेरिया एंड वॉपिंग कफ या उसी वॉपिंग कफ को पर्टोसिस कहते हैं। अगर बात करेंगे, हमने पिछले लेक्चर में एक कॉलम बेस्ड हमने आंसर बनाने के लिए आपको दिया था, जिसमें आपको हमने क्या पूछा था कि किस पैथोजेन के काउजेटिव एजेंट कौन होते हैं। तो ध्यान दोगे, ट्यूबरकुलोसिस के माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, वॉपिंग का बॉर्डेटेला क्या कहिएगा पर्टोसिस, और डिप्थेरिया का आपका क्रायोबैक्टीरियम डिप्थेरी और पोलियो वायरस। अगेन एक और हम लोग वीडियो के लास्ट में एक और क्वेश्चन दिए हैं, उसको कमेंट बॉक्स में उसका आंसर दीजिएगा और आंसर हम नेक्स्ट लेक्चर में उसका जानेंगे। तो आइए हम डिटेल में देखते हैं डिप्थेरिया और वॉपिंग कफ। अगर डिप्थेरिया की बात करेंगे, ये डिजीज बच्चे में कॉमन होती है। कौन? डिप्थेरिया। हम उसी तरह से जानेंगे कौन चीज। सबसे पहले काउजेटिव एजेंट, देन ट्रांसमिशन, इंक्यूबेशन पीरियड। इंक्यूबेशन पीरियड का सिंपल मीनिंग होता है कि अगर कोई भी पैथोजेन हमारे बॉडी में आए, जब तक सिम्टम अपीयर नहीं करते हैं, उस पीरियड को हम लोग कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। देन जानेंगे ट्रांसमिशन, इसके बाद प्रोफाइलेक्सिस, मतलब होने के पहले क्या इलाज है जिसको प्रिवेंशन कहिए, और डायग्नोसिस, देन आफ्टर आपका सिम्टम और ट्रीटमेंट। तो आइए हम देखते हैं आपका डिप्थेरिया का काउजेटिव एजेंट। अगर काउजेटिव एजेंट की बात करोगे तो डिप्थेरिया जिस आपका बैक्टीरिया से ये बीमारी होता है, उस बैक्टीरिया कहते हैं कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थेरी। याद रखोगे, ये कॉमन इन चाइल्ड आइदर डिप्थेरिया या आपका पर्टोसिस, ये दोनों बचपन में बच्चे को ही बीमारी होती है। अगर बात करें ट्रांसमिशन, एयरबॉर्न डिजीज, ड्रॉपलेट इंफेक्शन। अगर आप टॉक करते हो, स्पीट करते हो, तो ये जो सलाइवा के ड्रॉप्स हैं, इसके थ्रू ये डिजीज एक पर्सन से दूसरे पर्सन को ट्रांसफर होगी। अगेन अगर बात करेंगे इंक्यूबेशन पीरियड, तो इसका इंक्यूबेशन पीरियड 2 to 6 डेज। और देन आफ्टर अगर बात करें तो ये बेसिकली डिजीज जो होती है, बच्चे को ये विंटर सीजन में ये डिजीज देखने को मिलेगी। और आपका क्लिनिकल फीचर यानी सिम्टम, याद रखोगे, इसका क्लियर सिम्टम, कोई भी ऐसी डिजीज जो होती है कि आपका उसका क्लियर सिम्टम देखने को नहीं मिलता है, लेकिन उसमें एकाक सिम्टम जो होते हैं इतने स्पेसिफिक होते हैं कि वो सिम्टम किसी खास डिजीज का ही सिम्टम होता है। उसी को देख करके हम डिजीज के बारे में जानते हैं इसका ये सिम्टम है कि नहीं है। दूसरी बात करेंगे स्लाइट फीवर, हल्का फीवर। देन आफ्टर क्या किया, चिल, ठंडापन उसमें महसूस होना, सोर थ्रोट, पेन इन थ्रोट, और अगर ये और आगे डिजीज बढ़ी तो वोमिटिंग स्टार्ट होता है, हेडेक, सर में दर्द। लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम कि डिप्थेरिया आप जानोगे हुआ है कि नहीं, क्योंकि ये सब सिम्टम कुछ ऐसे हैं निमोनिया में भी देखने को मिलते हैं, ये सिम्टम आपका वॉपिंग कफ में भी देखने को मिलते हैं, लेकिन कुछ स्पेशल सिम्टम होते हैं जो इस बात को इंडिकेट करते हैं कि आपका उस बच्चे को डिप्थेरिया है। तो ध्यान दोगे, रेस्पिरेटरी क्या कहिएगा, ऑब्स्ट्रक्शन, एक्यूट कंडीशन में जाएगा तो इसका एक ही इसका सबसे बेसिक सिम्टम है कि उसमें क्या कहिएगा, आपका सो कॉल्ड आपका नजल डिस्चार्ज होगा ना,
उसमें ब्लड के ड्रॉपलेट्स आएंगे। तो कहिएगा नॉर्मली ब्लीडिंग हो सकता है? नहीं, नॉर्मली किसी को गर्मी में ब्लीडिंग होता है, नहीं, नाक से विटामिन के की कमी से भी ब्लीडिंग होता है, उसकी बात यहां नहीं कर रही है। ये ब्लड के ड्रॉपलेट्स आएंगे, उसमें नेजल क्या करेगा, ब्लड डिस्चार्ज होता है। और सबसे बड़ी बात, ये कब होगा भाई? विंटर में होगा, ठंडी में होगा। तो ये आपका इसमें ब्लड क्या कहिएगा, आपका टिंग नजल डिस्चार्ज इस डिजीज का सबसे कॉमन आपका क्लिनिकल फीचर या सिम्टम है। तो इसको कैसे हम याद करेंगे? सबसे पहले काउजेटिव एजेंट, डिजीज कौन कराया आपका, दैट इज क्या कहिएगा, कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थेरी। देन आफ्टर ट्रांसमिशन एयरबोर्न डिजीज, देन आफ्टर इंक्यूबेशन पीरियड 2 to 6 days, आपका मोर फ्रीक्वेंटली क्या कहिएगा, विंटर। क्लिनिकल फीचर क्लियर इसका आपका अपीयरेंस नहीं होगा, बट बेसिक क्लिनिकल फीचर वही ब्लड क्या कहेगा, नेजल डिस्चार्ज ड्रॉप के रूप में। तो याद रखिएगा, वीडियो को पॉज करके एक बार रिवीजन कीजिएगा, देन आफ्टर आगे बढ़िएगा। इसके बाद आता है डायग्नोसिस। याद रखना, इसका डायग्नोसिस होता है सिक टेस्ट। सिक टेस्ट, चिक याद रखिएगा, चेक एक शब्द आता है ना, इसको आप याद करने के लिए आप ये भी सोच सकते हो, कोई पूछेगा रे डिप्थेरिया का क्या आपका सो कॉल्ड डायग्नोसिस करोगे, तो आप कहना क्या, मेरा डीपी चेक करो, नहीं डीपी चेक करो, डीपी डिप्थेरिया चेक। तो इसका मतलब आपका सिक टेस्ट होगा, ये क्या होगा, डिप्थेरिया के लिए टेस्ट होगा। इसके अलावा एक और होता है आपका थ्रोट वेव टेस्ट होता है, नहीं, लेकिन होने के पहले क्या इलाज करेंगे भाई, कि हमको ये बीमारी ना हो तो उसको डीपीटी का वैक्सीन दीजिए। याद रखिएगा, डीपीटी का वैक्सीन आप इसके बारे में सुनोगे, डिप्थेरिया में भी देते हैं, वोपिंग कप में भी देते हैं, टेटनस में भी। क्यों? डीपीटी, डी का आपका मतलब डिप्थेरिया, पी मतलब आपका पर्टोसिस, और गौर करिएगा आपका सोकल टी मतलब क्या होता है, टेटनस। इसीलिए इसको डीपीटी का वैक्सीन दीजिए। आपका इसका इलाज क्या है भाई, ट्रीटमेंट क्या है, तो आपका दैट मीन्स आपका डिप्थेरिल एंटीटॉक्सिन दीजिए, कुछ एंटीबायोटिक पेनिसिलिन दीजिए, इरिथ्रामाइसिन दीजिए, आपका रेस्ट एनाल्जेसिक सर्जरी में रिक्वायर्ड, बट ट्रीटमेंट ना करोगे। ऐसा नहीं कि अपने से बच्चे का ट्रीटमेंट करना शुरू कर देंगे। अब इसके बाद एक अनदर डिजीज आता है, दैट इज क्या कहिएगा, वॉपिंग कफ। अगर इस डिजीज की बात करोगे, ये जो डिजीज होती है ये भी आपका बच्चे को डिजीज होती है, और ध्यान दीजिएगा इसको वॉपिंग कफ क्यों कहते हैं। वॉपिंग दैट मीन्स होता है लॉर्ड साउंड। अगर बच्चा इसमें सांस लेगा तो आवाज टाइप से आएगी, यानी सांस इनहेल्ड करने के समय एक मतलब लॉर्ड साउंड आता है, इसीलिए इसका नाम पड़ गया, दैट इज क्या कहिएगा, वॉपिंग कफ, जिसको हम कहते हैं पर्टोसिस। याद रखोगे, डिप्थेरिया और पर्टोसिस ये दोनों बचपन में बीमारी होती है। दूसरी बात, काउजेटिव एजेंट, बोर्टेला क्या कहेगा, पर्टोसिस। याद रखोगे, काउजेटिव एजेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं, काउजेटिव एजेंट। देन आफ्टर बात करेंगे ट्रांसमिशन, वही एयरबोर्न आपका डिजीज है, ड्रॉपलेट इंफेक्शन है, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट है। इंक्यूबेशन पीरियड आपका दैट इज क्या कहते हैं, 2 to 16 days। आपका सीवियर, ध्यान दोगे, क्लिनिकल फीचर यानी सिम्टम। अगर हम सिम्टम की बात करेंगे तो सेवर अटैक ऑफ कफ, दैट इज क्या कहेगा, इरिटेटिंग, दैट मीन्स इससे कफ जो होता है इतना टफ कफ होगा कि बच्चा खांसते खांसते पूरा एकदम फेस क्या क्या रेड रेड हो जाता है, और उसके बाद अचानक एक बार सांस लेगा तो आवाज के साथ, साउंड के साथ क्या कहिएगा, आपका इनहेलेशन करता है। इस डिजीज का सबसे प्राइमरी सिम्टम, बाकी जनरल सिम्टम होगा, दैट इज क्या कहिएगा, कॉमन कोल्ड की तरह वॉमिटिंग क्या होगा। अगर ये मतलब ट्रीटमेंट होता क्या है, हम लोग इनिशियल फेज में समझते हैं कि एक नॉर्मल डिजीज है, सर्दी खांसी बुखार है, लेकिन अगर इस पर केयर ना किया जाए तो ये निमोनिया का भी कारण बन सकता है, और निमोनिया होने के बाद बहुत आपका टेंशन होगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे निमोनिया डिजीज क्या होता है। डायग्नोसिस और क्लिनिकल फीचर यानी सिम्टम देख करके पहचानो। देन आफ्टर क्या कहिएगा, आपका थ्रोट क्या कहिएगा, स्वेब टेस्ट दोनों में कराया जाता है। प्रोफाइलेक्सिस क्या है, वही आपका होने के पहले डीपीटी का वैक्सीन दीजिए, यानी डिप्थेरिया का भी,
पर्टोसिस का भी और टेटनस, यानी तीनों में इसका वैक्सीन दिया जाता है। और ट्रीटमेंट आपका वही एनाल्जेसिक दीजिए, आपका एंटीबायोटिक दीजिए, एंटीपायरेटिक ड्रग्स है और इम्प्रूव न्यूट्रिशन। लेकिन हमने एक वर्ड बोला, ये पर्टोसिस जो होता है ना, इस पर्टोसिस को या वपिंग कफ को 100 डे कफ कहा जाता है। इसका बेसिक रीजन है कि इसमें खांसी इतनी मतलब खतरनाक होती है कि बच्चा खांसते खांसते पूरा फेस क्या कहिएगा रेड रेड हो जाता है, क्योंकि देखने के बाद ऐसा लगता है बहुत लंबा डे का कफ है, इसीलिए इसे 100 डे कफ कहते हैं। इसके बाद एक आज फिर आपको क्वेश्चन हम दे रहे हैं, इसका आप आंसर करोगे, स्क्रीनशॉट ले लोगे, और अगर ये वीडियो आई तो समझ में आई होगी तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो हम लोग निमोनिया को लेकर के मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।